أعوذ بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مليئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. سورة النساء کی 10 آیتیں شروع کی آپ کے سامنے پڑھی گئی ہیں. اللہ تعالیٰ نے مدنی سورت ہے یہ, اور اس میں خطاب اکثر یا ایھا الذین آمنو کے ذریعے ہوتا ہے, لیکن میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ کچھ مدنی سورتوں میں بھی خطاب عالم انسانیت کو ہے, پوری دنیا انسانیت کو ہے, یا ایھا الناس اے لوگو, کیونکہ اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ شریعت تمام انسانوں کے لیے. اے لوگو اتقوا ربکم, اپنے رب کا تقوی اختیار کرو, اپنے رب کی بندگی کرو. تقوی معنی عبادت کرو, اور عبادت ہے رب کے حکموں کو بجا لاؤ اور اس کی منع کردہ چیزوں سے باز رہو. یہی تقوی ہے, یہی عبادت ہے. اپنے رب کا تقوی اختیار کرو یعنی اپنے رب کی بندگی کرو, اپنے اس خالق کی بندگی کرو, اس پالنے پالنہار کی بندگی کرو, اس رازق اور مدبر کی بندگی کرو. الذی خلقکم من نفس واحدہ, جس نے تم کو پیدا کیا ایک نفس سے, ایک جان سے. یہ جو ہے رب کی پیدائش, رب کی بندگی کرو اس رب کی جس نے تم کو پیدا کیا. یہ جو صفت ہے اس صفت کو کیا کہیں گے؟ صفت کاشفہ, رب کی حقیقت کو بتانے والی یہ صفت ہے. یہ نہیں کہ ہمارا دو رب ہے, ایک رب ہے جس نے ہم کو پیدا کیا اور ایک رب ہے جس نے ہم کو پیدا نہیں کیا. رب تو ایک ہی ہے. اس رب کی صفت بتانے کے لیے, دل کے اندر عبادت کا جذبہ ابھارنے کے لیے, رب کون؟ وہ جس نے تم کو پیدا کیا, جو تم کو روزی دیتا ہے, تمہارے امور کا ذمہ دار ہے. یہ صفت کاشفہ, یعنی رب کی ایسی صفت جو حقیقت, موصوف کی حقیقت بیان کرے. جس نے تم کو پیدا کیا, پیدا بولے تو آدم سے وجود بخشا, نہیں تھے تم کو اللہ نے وجود بخشا. من نفس واحدہ, ایک نفس سے تم کو اللہ نے پیدا کیا.
और उस नफ्स का नाम है आदम, जिसका अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पुतला बनाया मिट्टी से और उसके अंदर अल्लाह ने रूह फूंकी, वो जीता जागता इंसान हो गया। इंसान एक मुस्तकिल मखलूक है, वो इर्तकाई मंजिलें तय करके बंदर से इंसान नहीं बना है। जो लोग ये अकीदा रखते हैं उनको ये अकीदा मुबारक हो, शायद वो बंदर की नस्ल हो, हम तो बंदर की नस्ल नहीं, हम आदम की नस्ल हैं। और आदम को अल्लाह ताला ने इंसान बनाया था फी अहसन तकवीम, सबसे अच्छी खिलकत में अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया था। वो अगर कोई कहता है कि वो बंदर से आया है तो वो अपने नस पर इकरार कर रहा है, उसका इकरार जरूरी नहीं कि उसकी बात हम माने। अल्लाह ने इंसान को इंसान बनाया है, इसी शक्ल में बनाया है जिस शक्ल में इंसान है, अलबत्ता साइज कम हो गया है। 60 हाथ के आदम अब 3-4 हाथ के हो गए नहीं, और फिर जन्नत में जाएंगे तो इंशाल्लाह 7 हाथ के होंगे जी। जिसमें पैदा किया है एक नफ्स से, वह खलक मिन्हा ज़ौजहा, और उसी नफ्स से अल्लाह ने उसका जोड़ा पैदा किया। फसी जुबान है ज़ौज, मर्द औरत दोनों के लिए ज़ौज का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, अगरचे आम तरीक़े से लोग मर्द को शौहर को ज़ौज कहते हैं और बीवी को ज़ौजा ताए तारीस के साथ, लेकिन अल्लाह ने कहा कि उस नफ्स का उस आदम का हमने जोड़ा पैदा किया, इसलिए कि आदमी मर्द और औरत दोनों में से हर एक अकेला होता है, जब वो शादी कर लेता है तो जोड़ा हो जाता है, सिंगल से अब डबल हो गया, समझा। और दोनों मिलकर के जिंदगी की मुश्किलात को बांटते हैं। वखलक मिन्हा ज़ौजहा, उस नफ्स से का मतलब क्या हुआ, उसी जिन्स से अल्लाह ने बीवी बना दी या उस नफ्स से खींचा बीवी को पैदा किया, दोनों ताबीर हुई। यानी जो मखलूक आदम थे उसी मखलूक की हवा को अल्लाह ताला ने पैदा कर दिया। लेकिन अगर ऐसे ही अल्लाह ताला जैसे आदम को बगैर माँ बाप के पैदा किया, अगर हवा को भी वैसे ही पैदा करता तो ये पैदाइश भी आदम की तरह से इंतहाई वंडरफुल होती कि एक मर्द को अल्लाह ने उधर पैदा किया, एक औरत को भी ऐसे पैदा कर दिया, लेकिन इसका कहीं मेंशन कुरान हदीस में नहीं है। तो इसलिए इंशाअल्लाह ज़्यादा सही कौन ये लगता है कि उसी इंसान से, उसके जिस्म से, उसकी पसली से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसका जोड़ा निकाला। जैसा कि हदीस आती है, इन्नल मरअत खुलिकत मिन ज़िलाइन, औरत पसली की हड्डी से पैदा की गई है। व खलक मिन्हा, उससे अल्लाह ने उसका जोड़ा पैदा किया। चलिए, ये दो जिन्स अल्लाह ताला ने मर्द औरत को पैदा किया, मर्द को पैदा किया और ये औरत हव्वा जिसका बाप आदम है कह लीजिए, समझा, जिसकी पैदाइश मर्द से हुई है, जिस औरत की पैदाइश मर्द से हुई है, इसीलिए मर्द अफजल है, अपनी खिलकत के एतबार से मर्द अफजल है। अल्लाह ने पहले मर्द को पैदा किया, उससे उसकी बीवी बनाई, तो इसलिए औरतों का बाप मर्द, आदम पहली बीवी का, पहली औरत का बाप वो उसकी बीवी। अब कहोगे बेटी को अल्लाह ने बीवी बनाया, तो उस तरीके से तो शुरू में तो बहनें भी आपस में भाइयों से शादी करती थी, हजरत आदम की औलाद में मुजक्कर मोहनस होता और सब भाई भाई शादी करते। अब ये आगे चल कर के मामला हो गया और कुछ मुहर्रमात की अल्लाह ने तफसील बता दी है, उसके अलावा तमाम औरतें जो मुसलमान हैं दीनी एतबार से तो सब हमारी बहनें, क्योंकि सबका रिश्ता वहीं जाके आदम और हव्वा तक मिलता है। तो ये कहना कि बेटी से कैसे आदम ने शादी की, तो फिर ये सवाल भी होगा कि भाई ने बहन से शादी कैसे की जो उनके बेटे सब हुए, तो इसलिए ये सवाल भी जाए। लेकिन मैंने इसलिए जिक्र किया कि इस तरीक़े से इस्लाम पर एतराज़ करने वाले, ओछी एतराज़ करने वाले लोग इस तरह की बातें किया करते हैं। वखलक मिन्हा ज़ौजहा, व बस्स मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसा, और उन दोनों मियाँ बीवी से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बहुत से मर्दों को पैदा किया, व निसा और औरतों को पैदा किया, निसा कसीरात नहीं कहा, बहुत सी औरतों को पैदा नहीं किया, हालांकि औरतें बहुत हैं, मजमूई एतबार से दुनिया में औरतों की तादाद मर्दों से ज़्यादा है, लेकिन अल्लाह ताला ने यह कहा रिजालन कसीरन, बहुत मर्दों को पैदा किया और औरतों को, बहुत औरतों को नहीं कहा, क्योंकि मर्दों का बहुत होना ये इज्जत और कौम के लिए फख्र की बात है, अगर औरतें ज़्यादा हो जाएँ तो ये इज्जत की बात नहीं होती। अगर किसी के घर में 3 बेटी हो पूछ लीजिए उससे हाल, अगर 5 बेटा हो तो खुश रहेगा, 7 बेटे हो जाए तो खुश रहेगा, हाँ एक आध बेटी भी चाहता है, लेकिन अगर 6-7 बेटी ही हो, बेटा नहीं हो या एक ही हो, तो देखिए उसकी परेशानी क्या होती है। तो इज्जत की बात है मर्द का ज्यादा होना,
ये कौम के लिए इज्जत की बात होती, बेटियों के लिए ताप, थकन, परेशानी, ये वो, उनकी इज्जत और नामूस की हिफाजत, बड़े मसाइल होते हैं बहरहाल। लेकिन वैसे दुनिया की तादाद में औरतें ज़्यादा हैं और जहन्नम में भी औरतों की तादाद ज़्यादा होगी समझे। जबकि आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में से 999 गौर कीजिए जहन्नम में होगा, एक जन्नत में होगा, तो अब सोचिए उसमें बड़ी तादाद औरतों की होगी, तो ऐसे भी औरतें ज़्यादा हैं। फिर अल्लाह ताला फरमाता है वत्तकुल्लाह, दोबारा से अल्लाह ताला का तकवा इख्तियार करो। इस आयत में दो मरतबा अल्लाह ताला का तकवा इख्तियार करने की तरबियत, इबादत का जिक्र आया, रब की रुबूबियत और खालिकियत का जिक्र आया, इंसानों की पैदाइश, बुनियादी पैदाइश, इब्तदाई पैदाइश का जिक्र आया। फिर अल्लाह ने कहा वत्तकुल्लाह अल्लज़ी तसाअलूना बिही, ये भी सिफत काशिफ होगी, उस अल्लाह का तकवा इख्तियार करो जिसके जरिए तुम एक दूसरे से सवाल करते हो। अनशुदो का बिल्ला, असअलो का बिल्ला, अल्लाह के वास्ते तुमसे मांगते हैं, अल्लाह के वास्ते तुमसे सवाल करते कि मेरा ये काम कर दो, ये अल्लाह के वास्ते ये काम कर दो, समझा कि नहीं। तो आदमी अल्लाह का वास्ता देता है, क्यों देता है, समझता है कि सामने वाले के दिल में अल्लाह की अजमत है, हम ये जुमला बोलेंगे तो वो मेरा काम कर देगा, ये समझ करके आप उसको कहते असअलो का बिल्ला अंतफ़ अली कज़ा, मेरे लिए ये काम कर दो, आप ये समझते हैं कि सामने वाले के दिल में अल्लाह की अजमत है। अल्लाह ताला ये फरमा रहा है कि जो अजमत तुम दूसरे के अंदर तलाशते हो, इसकी वजह से उससे सवाल करते हो, वो अजमत अल्लाह की अपने दिल में क्यों नहीं पैदा करते हो कि उसकी बंदगी करो, उसके हुक्मों को बजा लाओ और उसकी मना करदा चीज़ों से बाज रहो। वत्तकुल्लाह, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो जिसके जरिए एक दूसरे से अपनी हाजतें मांगते हो, पूरी करते हो। वल अरहाम, और रिश्तों को काटने से डरो, रिश्तों को काटने से डरो, रिश्तों को उसको मत काटो। अल्लाह ने अपना हक बयान किया इत्तकुल्लाह, और रिश्तेदारी का हक बयान किया कि सिला रहमी करो, रिश्तों को जोड़े रखो, क्योंकि इसके जरिए भी लोग मानते हैं भाई साहब ऐसा कर दीजिए, मामू जा ये कर दीजिए, दिल में मोहब्बत पैदा होती है कि भांजे ने मामू कह के पुकारा है, भतीजे ने चचा कह के पुकारा है किसी काम के लिए, एक मोहब्बत पैदा होती है, आदमी काम करता है तो फायदे के लिए भाई जान है, और रिश्ता काटने के वक्त भाई जान याद नहीं होते, भाभी जान रिश्ता कटवा देती है भाई जान से, हैं ला इलाहा इल्लल्लाह। तो अल्लाह ताला से डरो, अल्लाह के अहकाम पर अमल करो, और रिश्तों को भी काटने से डरो। इन्नल्लाह कान अलैकुम रकीबा, बेशक अल्लाह ताला तुम पर रकीब है, रकीब था नहीं, रकीब है, काना में जो माजी का माना है था का, वो ख़त्म है, मसलूब है, बस सारा के माने में अल्लाह ताला सारा सारा साथ से, रकीब है तुम पर, था नहीं अब भी है, कल भी था, आज भी है, कल भी रहेगा, अल्लाह ताला तुम पर निगहबान है, यानी इसमें वार्निंग है, जो तो निगहदार कर रहा है, निगहबानी कर रहा है तुम्हारा, तुम कहाँ हो, क्या कर रहे हो, रब की बंदगी करते हो कि नहीं, रिश्तेदारों की रिश्तेदारी को निभाते हो कि नहीं निभाते हो, अल्लाह ताला सब देख रहा है। दूसरी आयत देखिए वआतुल यतामा अमवालहुम, सबसे पहला हक जो बंदे का इसमें जिक्र किया अल्लाह ने रिश्तों के बाद, उसके बाद कहा वआतुल यतामा अमवालहुम, यतीमों को उनके माल दे दो। यतीम जो तुम्हारी सरपरस्ती में है, तुम्हारी विलायत में है, और पहले बता चुके हैं यतीम मर्द या लड़का या लड़की जिसका बाप मर गया हो और वो बालिग बच्चे ना हो, तो लड़का हो या लड़की हो, ना बालिग हो, बाप मर गया, हो सकता है कि माँ भी मर गई हो, या नहीं तो माँ जिंदा है लेकिन बाप मर गया है, तो यतीम जो उसके उम्र की देख रेख नहीं कर सकता, तो उसके जो माल तुम्हारे पास हैं, या तो जज ने मुतय्यन कर दिया है अदालत ने कि भाई सलीम साहब आप इस माल को देखिए, इन बच्चों को देखिए, आपकी निगरानी में दिया, या ये है कि वो आदमी खुद मरते वक्त बुला करके कहा कि भाई देखो मेरा कारोबार, मेरा माल, ये हिसाब किताब, और ये मेरे बच्चे तुम्हारे हवाले करता हूँ। तो अल्लाह कहता है कि यतीमों को उनके माल दे दो, लेकिन कब दो, शर्त आगे आ रही है अगली आयत में, जब वो बालिग हो जाए और अपने माल में तसरुफ करने के लायक हो जाए, कारोबार चलाने के लायक हो जाए, ये शर्त आगे आ रही है। तो जब उस वक्त देंगे, कब देंगे, जब वो बालिग हो चुके होंगे, कारोबार करने वाले हो गए होंगे,
लेकिन उनको कहा जा रहा है वह आतुल यतामा, यतीमों को माल दे दो, उस वक्त वो यतीम नहीं रह जाएगा, बालिग हो चुका होगा, लेकिन ये कहा जा रहा है बेतबारे मकान, पहले यतीम था, एहसास ये करो कि यतीम का माल है ये, जो अब बालिग हो गया है, लेने वाला हो गया है, तो अब ये हिसाब है तुम्हारे ऊपर, ये हिसाब है, ये हिसाब है, ये हिसाब है करके दो चार दस बीस लाख का हिसाब दिखा दिया। अरे यतीम बच्चा का माल है भाई, जो अब बालिग हो गया है, बेजा हिसाब मत पेश करो, दे दो जो कुछ है, जो खा पी करके बचा है वो दे दो उसको। वातुल यतामा अमवालहुम वला ततबद्दलुल खबीस बित्तय्यिब, और जब देने की बारी आई तो फ्लैटा अच्छे थे उसके, पौश इलाके में थे, उसको रख लिया, इंटीरियर इलाके का एक फ्लैट दे दिया, ये तुम्हारा, नफीस माल उसका ले लिया और रद्दी माल उसको थमा दिया, मोटी बकरी थी, मोटी गायें थी, अच्छे घोड़े थे, वो ले लिया, रद्दी घोड़ा मरियल घोड़ा उसके हवाले कर दिया, ये तुम्हारा। अल्लाह ने कहा ऐसा देख नहीं देता तुम, तो उम्दा ले लो यतीम का और रद्दी उसके हवाले कर दो। वला ताकुलु अमवालहुम इला अमवालिकुम, और उनके मालों को अपने मालों के साथ मिला के न खाओ। तो अभी अल्लाह ताला ने सूरह बकरा में कहा वहीं तो खालतुहुम फइख्वानुकुम फिद्दीन, अगर वो उनके माल मिला लो तो कोई हद नहीं, तुम्हारा भाई है। कुल इस्लाहुल लहुम खैर, उनकी इस्लाह को पेश नजर रखो, वो तुम्हारे भाई हैं। मतलब ये हुआ कि अगर भाई की हैसियत से अगर मिलाते हो खाना, एक दस्तरखान पर खाते हो, एक हांडी में बनाते हो, और ये समझते हो कि हमारा भाई, इसका ज़्यादा नहीं पकड़ा, नहीं खाना इसका, तब तो ठीक है। लेकिन मिला लिया उसका माल और पकड़ा है उसी के माल में से, अपना माल भी कुछ दे दिया और उसका भी ज़्यादा हिस्सा दे दिया, और सबके लिए पका रहे हैं उसी में से, खा रहे हैं उसी में से, यतीम का खा रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा, तो ये बेईमानी अगर पेशी नज़र है तो अल्लाह ताला ने कहा कि नहीं, तब उनके माल को अपने माल के साथ न मिलाओ, क्योंकि तुम अपने माल के साथ, थोड़े माल के साथ ज़्यादा माल यतीमों का मिलाकर उसका खाना खाना चाहते हो, हड़पना चाहते हो। वरना अगर इस्लाह पेश नज़र है और उसकी ज़रूरत के मुताबिक उसके खाने को अपने खाने के साथ मिलाते हो तो कोई हर्ज नहीं। जो आप पढ़ चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह कुरान की किसी आयत में तआरुज़ नहीं, खाने के लिए उसके माल को खाने के लिए अपने माल के साथ मिलाया तो ये दुरुस्त है, बाकी उसके माल को उसके खाने के लिए अगर अपने माल के साथ मिलाया तो कोई हर्ज की बात। इन्नहु काना हुबन कबीरा, ऐ इस्मन कबीरा, इस्मन अजीमा, यतीम का माल खाना बहुत बड़ा गुनाह, बहुत बड़ा गुनाह। आगे तीसरी आयत देखिए, वइन खिफ्तुम अल्ला तुक्सितु फिल यतामा फनकिहु मा ताब लकुम मिनन निसाई मसना वसुलासा वरुबा, और अगर तुम डरते हो कि तुम यतीमा लड़कियों के सिलसिले में इंसाफ नहीं कर सकोगे, फनकिहु तो शादी कर लो अपने पसंद की दो दो तीन तीन चार चार। बज़ाहिर आयत के दूसरे टुकड़े को पहले टुकड़े से मुताबकत नहीं नज़र आती, अगर यतीम लड़कियों के साथ तुम इंसाफ नहीं कर सकते हो तो अपने पसंद की दो दो तीन तीन चार चार कर लो। क्या कहना चाहते हैं, तफसील हदीस में आई, उससे क्लियर हो जाएगा मसला। होता ये था कि वली की निगरानी में लड़की जो यतीमा है अब वो बाली हो गई है, अगर वो हसीन व जमील है और खूब माल वाली है, उसके बाप की करोड़ों की जायदाद प्रॉपर्टी है, तो ये जो उसका देख रेख करने वाला वली होता वो उससे शादी करते था कि तुम हमसे शादी करो। अच्छा शादी कर लेता लेकिन उसको महर भी ऊंची ना देता, उस स्टेटस की लड़की की शादी अगर दूसरे जगह मिसाल के तौर पर करता है तो एक मिसाल देता हूँ, उसको एक लाख रुपया महर मिलता है, इसने 10,000 रुपया दिया था। अच्छा वो लड़की अगर ये कह भी रही है कि नहीं नहीं मुझे आपसे नहीं करना चाहिए, नहीं तुमको करना होगा, मैंने पाल पोस के तुमको बड़ा किया, तुम कहाँ जाती, अब ज़बरदस्ती है भाई, वो तुमको पसंद नहीं कर रही है, तुम उसको ज़बरदस्ती धौंसा करके उससे शादी कर रहे हो। और अगर बदसूरत होती और कलीलतुल माल होती, कलीलतुल जमाल होती, माल और जमाल कम होता तो शादी नहीं करते, और बेईमान करते भी नहीं और करने भी ना देते, रुकी रहो, यहाँ तक कि कुछ माल दे, खुशामद हो, उम्र उसकी गुजरे, लोगों ने थूका तब जा करके कहा अच्छा ठीक है शादी कर। बेईमान कहीं के अगर इंसाफ नहीं कर सकते उसके साथ तो जुल्म करने की किसने तुमको इजाजत दी, छोड़ो उस यतीमा को, अपने फायदे की हो तो मामला होता है तो शादी करते हो, जो फायदा नहीं दिखता, हसीन जमील नहीं है, माल वाली नहीं है तो शादी नहीं करते तुम, तो क्यों उसके साथ ना इंसाफी करोगे। क्या दुनिया में औरतों की अकाल पड़ा हुआ है, अकाल पड़ा हुआ है, दुनिया में औरतों की किल्लत है, छोड़ो यतीम लड़कियों को, छोड़ो दूसरी लड़कियों से शादी करो,
जाओ अपनी मर्जी की, ये अल्लाह ताला ये कहना चाहता है कि तुम्हारे लिए दरवाजा खुला हुआ है ना, अरे शादी करनी तो जाओ ना दुनिया में, क्या इसे यतीम लड़की के पीछे पड़े हुए हो, खास के जबकि तुम बेईमानी उसके साथ करते हो, ना इंसाफी करते हो और वो तुमको पसंद भी नहीं कर रही, अगर ये सब वजूहात हैं तो क्यों उस पर ज़बरदस्ती कर रहे हो, तुम्हारे लिए दरवाज़ा खोल दिया है, जाओ दो दो करो, तीन तीन करो, चार चार करो, तुमने कहा जो चाहे दो करे, जो कहे तीन करे, औरतों की कोई किल्लत है थोड़ी, जाओ देखो समाज में बहुत औरतें मिल जाएंगी, मगर इन यतीमों के साथ नाइंसाफी की, यतीम लड़कियों के साथ इजाज़त नहीं दी जा सकती। तो इससे चार औरतों तक का जवाब का सबूत मिलता है, लेकिन कहिएगा कि जिस कॉन्टेस्ट में है उसमें अल्लाह ये कहना चाह रहा है कि यतीम को छोड़ो, एक लड़की को छोड़ो ना, तुम्हारे लिए चार चार है, जाओ ना लाखों है, अगर हम कहेंगे एक को छोड़ो ना तुम्हारे लिए लाखों है, इसका मतलब क्या होता है कि तुम बेरोक टोक किसी दूसरे से शादी कर सकते हो। लेकिन हाँ, तअद्दुदे इज़्तिवाज की और भी दलीलें हैं, मिसाल के तौर पर जैसे मैंने फरमाया तज़व्वुजुल वदूद अल वलूद, खूब बच्चे देने वाली से शादी करो। जी अभी एक बीवी से कितने बच्चे पैदा होंगे, तो अगर ज़्यादा बच्चा पैदा करना है तो दो करो, तीन करो, चार करो, है कि नहीं। अच्छा बाद सहाबे किराम मुसलमान होकर के उनके पास 10-10 बीवियाँ थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इनमें से चार को पसंद कर लो बाकी को छोड़ो, गोया उम्मत के लिए सिर्फ चार है। अब शियों के तरीक़े से नहीं कि 2+3+4 9, वो नौ कहते हैं, हाँ ये तो बंटवारा होता है, 2 इसको 2, 3 उसको 2, 5 उसको 2, जोड़ो ऐसे नहीं होता है। अल्लाह ताला कह देता है 9 बीवी करो, लेकिन उसने कहा मसना इसने ही नहीं, दो दो करके, तीन तीन करके, चार चार करके करो। माता बलकुम, जो औरतें तुमको पसंद हो, माता बलकुम जो सिफत पसंद हो, माँ गैर जवील अकुल के लिए आता है, जो अच्छी सिफत वाली औरतें हों उनसे शादी करो, औरतों की तो कोई कमी नहीं है। वो अच्छी सिफतें क्या हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सही है कि रवायत है तुन कहुल मरअतु लिअरबईन लिमालिहा वलिहसबिहा वलिजमालिहा वलिदीनिहा, माल वाली है, जमाल वाली है, खानदानी हसब व नसब शरफ शरफ व इज्जत वाली है और दीनदार है, लेकिन सबसे ज़्यादा अहमियत किस चीज़ को है, दीन को, फर्ज़ फर बेजा के दीन तले बतियेदार, खूब मेहनत करो, दीनदार लड़की से शादी करो। और भी दूसरे ज़ाहिरी असबाब हो सकते हैं पसंद के, तो अपने पसंद की औरतों से शादी करो। फ़ैन खिफ़्तुम, लेकिन अगर तुम डर रहे हो कि अदल इंसाफ नहीं कर सकोगे, अगर तुम्हें इस बात का अंदेशा है कि तुम बीवियों के दरमियान अदल इंसाफ नहीं कर सकोगे, तो एक ही बीवी पर इक्तफा करो, एक ही बीवी पर, जुल्म की इजाज़त कभी नहीं दी जा सकती, एक ही बीवी पर इक्तफा करो। और अदल किस चीज़ में मतलूब है, वाजिबात शरईया में, बराबर की रात गुजारो, बराबर का खाना खर्चा दो, बराबर का कपड़ा लत्ता दो, लेकिन जो चीज़ इंसान के अख्तियार में नहीं है, बस में नहीं है, तबई मैलान, फितरी मैलान किसी बीवी की तरफ ज़्यादा है, महब्बत किसी बीवी की दिल में ज़्यादा है, इसमें अदल व इंसाफ नहीं हो सकता। यही वो इंसाफ है जिसको इंसान कर नहीं सकता, अल्लाह ताला ने इसी इंसाफ की नफी की है, सूरह निसा के अंदर आगे वलन तस्तती तअदलू बैन निसाई वलव हरस्तुम, चाह के भी कल्बी मोहब्बत में तुम बराबर नहीं कर सकते दो बीवियों को, तब फतज़रूहा कल मुअल्लका, तो ऐसा ना हो कि एक को मुअल्लका रख दो, एक को बीवी शोहर वाली बना के रखो कि वो तुम्हारा प्यार मोहब्बत सब पाए, और दूसरी अधर में लटकी हुई हो, ना तुम उसको तलाक दे रहे हो ना उसका शरई हक अदा कर। तो पूरे तौर पर एक तरफ मायल मत हो जाना कि फतज़रूहा कल फतमीरू कुल्लल मैद फतज़रूहा कल मुअल्लका, तो ये अदल इंसाफ है। कोई कहकर देखो तो यहां पर अल्लाह ने कहा कि तुम अदल इंसाफ नहीं कर सकते तो एक करो, और खुद तुम्हारा कुरान कह रहा है कि तुम हरगिज हरगिज बीवी के साथ इंसाफ बीवियों के साथ कर ही नहीं सकते, तो इसका मतलब कि तुम्हारी इस्लाम में तअद्दुद इज़्ज़ाज कहां है, ऐसे टकरा देंगे आयत को आयत से, अदल इंसाफ नहीं कर सकते तो एक बीवी करो, और अल्लाह कहता है हरगिज अदल इंसाफ नहीं कर सकते, तो जो अदल इंसाफ नहीं कर सकते हम, वो है कलबी मोहब्बत। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से भी सुनन में रवायत आई है कि आप कहते थे अल्लाहुम्मा हाज़ा कस्मी फीमा अमलिक फला तुआखिज़नी फीमा तमलिक वला अमलिक, मैं तो इंसाफ करता हूँ बराबर से, रातें देता हूँ, औरतों के पास जाता हूँ, लेकिन कल भी मोहब्बत अगर किसी एक बीवी हजरत आयशा से है
तो इस पर तू हमारा मुआवजा ना कर, क्योंकि दिल का मालिक तू है। सब बेटा होता है, तीनों चारों बेटे से बाप मोहब्बत करता है, लेकिन किसी एक बेटे की कोई एक खूबी ऐसी होती है, बाल खूबियाँ ऐसी होती है जिसकी वजह से बाप माँ का तबीयत और फितरी मैलान उस बच्चे की तरफ ज़्यादा होता है। तो खैर इस कल्बी मोहब्बत पर मुआवजा नहीं है। फरमाया गया और माँ मलकत ईमानकुम, या तुम्हारी लौंडियाँ, तुम्हारी लौंडियाँ 100 लौंडी पैसे वाले हो ना, नहीं शादी करना चाहते हो तो एक बीवी कर लो, 100 लौंडी खरीद लो। उस जमाने में, जिस जमाने में लौंडी बिकती थी, अभी नहीं बिकती है। इस्लामी जब जिहाद होगा तो मुशरिकीन की जो औरतें पकड़ी जाएंगी वो मुजाहिदीन में बांटी जाएगी, और वो मुजाहिद अगर किसी से बेचे तो खरीद लो 50 लौंडी खरीद लो, 50 लाख 1-1 लाख देकर के। और अगर 50 के पास एक एक मर्तबे भी गए और हमला हुई तो 50 बच्चे तो अल्हम्दुलिल्लाह एक्सल में आएंगे। क्या ज़रूरी है 3-4 बीवी को, क्योंकि बीवियों के दरमियान तो अदल इंसाफ करना है, लेकिन लौंडियों और बीवियों के मुकाबले में लौंडी के साथ इंसाफ की शर्त नहीं है, वो आपकी मर्जी पर। लॉ लौंडी बीवी नहीं हो सकती, बीवी होने के लिए उसको आज़ाद करना होगा, फिर निकाह करना होगा। अच्छा, बीवी का रिश्ता मजबूत है कि लौंडी का रिश्ता मजबूत है? सलीम भाई ना, रिश्ता मजबूत किसका है? लौंडी को बीवी बनाकर इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है। लौंडी तो तुम्हारी मिल्कियत है, बीवी तुम्हारी मिल्कियत नहीं है, वो तुम्हारी इजाजत के बगैर कहीं जा नहीं सकती। तुम उसको आजाद करोगे तो आजाद होगी, बेचोगे तो बीवी बिकेगी, बीवी तो तुमको छोड़ के जा सकती, तुमसे खुला ले लेगी, रिश्ता ले लेगी। तो लौंडी को बीवी बनाने की क्या जरूरत है? लौंडी को लौंडी रखो। अल्लाह ताला कहता है कि अगर बीवियों में अदल इंसाफ नहीं कर सकते तो एक बीवी पर इत्तेफाक करो और उसके साथ या लौंडियां ले लो। नहीं समझ में आया? तो जब लौंडी स्ट्रांग है तुम्हारे हक में कि तुम जब तक चाहोगे रखोगे, जब तुम बेचोगे तभी वो बिकेगी, तुम्हारी मर्जी के बगैर जा नहीं सकती कहीं। वो बीवी तो तुम्हारी मर्जी के बगैर भी कोर्ट में जाकर के तुम पर केस करेगी कि हमको ये मर्द नहीं चाहिए। तो जो जिसका रिश्ता अकवा है, मजबूत तर है, वो कमजोर रिश्ते में क्यों उसको कन्वर्ट कर रहे हैं? नहीं समझे आप? चलिए बराबर। ज़ालिक अदना अल्लाह तऊलु, ये सबसे अच्छी शक्ल होगी ताकि तुम जोर और जुल्म से बच जाओ। बीवी रहे एक, लौंडियां रहे, जुल्म से बच जाओगे। लेकिन अगर अल्लाह का खौफ है और बीवियों के दरमियान अदल इंसाफ कर सकते हो तो अदल की शर्त के साथ, अल्लाह ने ताकत दी है, पैसे हैं, मर्दानगी है, तो 2 शादी करो, 3 करो, 4 करो, इजाजत है। बहरहाल वह आतुमने सारा सदोखा तो हुई ना नहरा, जाहिलियत के जुल्मों में से एक जुल्म और ऐसा भी था कि बीवियों से शादी तो कर लेते थे लेकिन उनके हक को हजम कर जाते थे, उनके हक को हजम कर जाते, पैसे वैसे उनसे छीन लेते, हत्ता के जिस रकम पर शादी करते महर, हक के महर, उसको भी नहीं देते। अल्लाह ने कहा खबरदार ऐसा नहीं करो। वहाँ तुमने सास दो पाते ही ना लेना, बीवियों के महर खुशी ब खुशी दे दो, नेला अतिया समझ करके, हदिया और गिफ्ट समझ करके, जिसको आदमी खुशी से देता है, हालांकि वो तो वाजिब है, वो वाजिब है। टाल मटोल मत करो, पैसे वाले हो दे सकते हो लेकिन टाल रहे हैं, टाल रहे हैं, टाल रहे हैं, और जब देखा कि पसंद नहीं आ रही है तो मजबूर किया, टॉर्चर किया, टॉर्चर किया, ताकि वो बेचारी महर छोड़ करके खोला लेके चली गया। वाह अरे साहब, क्या जुल्म है, क्या बेईमानी, तलाक नहीं देंगे, तुम खुला ले सकती हो तो लो, ऐसा करते हैं। 10 साल से इस्तेमाल कर रहे हैं लेकिन जिस रकम पर बीवी हलाल होती है उसको देने में इतनी कंजूसी है कि दाएं बाएं देख रहे हैं। तो अपनी बीवियों के महर खुशी खुशी दो, नकद महर दो, अगर उधार है तो जितनी जल्द से जल्द हो उस ताकीदी कर्ज को अदा करो। सबसे ज़्यादा अगर कोई ताकीदी कर्ज मर्द के ऊपर है जिसकी अदायगी उसको सबसे ज़्यादा फिक्र होनी चाहिए तो उसकी बीवी का हक महर है, ये कह के देना कि ये मैं रखूंगा। फिर तिबन रकम शहीद नहीं होना सर, फिर उसके बाद अगर वो खुश दिली से उसी महर में से कुछ तुमको वापस कर दें, कहा अच्छा 1 लाख नहीं देना है, 50,000 ही आप दे दीजिए तो 50 दे दो, या आपने 1 लाख दिया उसमें से उसने 50,000 वापस कर दिया तो ये उसका हक है, या कुल वापस कर दिया आपको, जाइए मैं कुल छोड़ती हूँ आप, समझा कि नहीं, तो उसने ये एहसान कर दिया और सुबह दम होकर के आपने तलाक दे दिया, महर भी उसने वापस दे दिया, कहा चलो अब तो महर तो दे चुके, अब क्या क्या हम समझते हैं कि अगर हमारी अदालत में आ गई तो हम डंडा से लगा लगा देंगे मर्द को, 4 डंडा कहेंगे, 1 लाख
उसका 1 लाख रुपया वापस, उसने तुम्हारी मोहब्बत हासिल करने के लिए तुम्हारे साथ ये एहसान किया, और जब तुमने देखा कि उसने महर कुल वापस कर दी तो तुमने उसको चलता कर दिया। वाह, जैसे कोई बाप मर रहा हो अब बेटे को नुकसान पहुंचाने के लिए कह दे कि हमारा माल कुल वसीयत, क्योंकि छोकरे ने हमारी बात नहीं मानी, जिंदगी भर मुझको तड़पाता रहा है, बीवी को तलाक दे दिया मरने के वक्त में ताकि ये हमारे माल की वारिस नहीं बनेगी, मेरी तरफ झांकती भी नहीं थी, अब ये मेरे करोड़ों की जायदाद की मालिक होगी, चलो उसको तलाक दे देते। तो तलाक दे रहे हो विरासत से फिरार इख्तियार करने के लिए, तो उलमा ने कहा नहीं, तुम्हारे नजरिए के बरक्स अदालत उसके हक में फैसला करेगी और उसको दिलवाएगी उसका हक। बहरहाल अगर वो खुशी से दे दे तो ले लो, वली को भी हक नहीं है। कितने बाप होते हैं ऐसे कि शादी करा दिया, महल दूल्हे से ले लिया, बेटी को नहीं देना खर्च करने बगैर उसकी इजाजत की, या कुछ थोड़ा दे दिया। हरगिज वली को हक नहीं है कि महल में से कुछ ले, महल तो औरत का, तुम्हारी लड़की का हक तो उसके हक में दो, और अगर मर्द दे तो कोई बात ही नहीं। वह आतू में खिताब किसको है ये कहा, शोहर भी हो सकता है वली भी हो सकता है, पूरी महल खुशी से अगर वो कुछ दे देती है, फकुलू हनीयन मरिया, तो मजे लेकर खाओ, हनीयन खाने के वक्त में मजा आता है, अब मरियन अंजाम के एतबार से खाना अच्छा हो कि खा लिया पेट भर लिया और दाना हजम भी हो गया और सुबह इजाबत भी हो गई, नहीं समझे? तो अल्लाह ताला कहता है कि अगर वो कुछ दिली से दे देती है, टॉर्चर मत करो, परेशान करके मत लो उससे पैसा, अगर कुछ दिली से देती है तो खाओ हनीयन मजे लेकर, और अंजाम भी उसका बेहतर होगा, यानी वो हाजिर भी अच्छा है और मुस्तकबिल भी अच्छा है उसका, क्योंकि उसने कुछ दिली से दिया है। ऐसी कोई सूरत इख्तियार न करवाओ जिससे ये समझ में आवे कि मर्द हमारा हमसे पैसा मांग रहा है। वला तुतु सुफहा अमवालकुम, और तुम अपने माल बेवकूफों को ना दो। अगर तुम्हारे बेटों में कोई बेवकूफ है, पागल है, वाकई पागल है या पागल है, जैसी हरकत करता है, गलत सोहबत में रह रहा है, पैसे खूब उड़ाता है, बाबा पैसा दो, बाप पैसा दो, पैसे के लिए बहुत कलेजे पर चढ़ा हुआ है, मत दो उसको, खिलाओ पिलाओ पहनाओ, लिबास पोशाक दो, जरूरियात उसके दीनी व दुनियावी मुहैया करो और समझाओ प्यार से, बेटा अरे अभी तुम बच्चे हो क्यों इतना खर्चा करते हो, अगर खर्चीले बन जाओगे, खर्च की आदत पड़ जाएगी तो अपने आप को संभालना मुश्किल होगा, बाद में ना जाने कैसे हालात आए, जरा बड़े हो जाओ बेटे, पैसे की अहमियत नहीं समझते तुम, जब बड़े हो गए दुनिया देखोगे तब तुमको समझ में आएगा कि पैसा क्या है, इस तरीके से कह करके अपनी औलाद को समझाओ। या सुफहा से मुराद वो बच्चे हैं जो अभी कारोबार में तसरुफ नहीं कर सकते, यतीम बच्चे, वो उन्होंने मांगते 11 साल का हो गया, किसी ने पिंच कर दिया उसको, किसी ने उसको टीस कर दिया, मांगो कहो बाबा मेरा पैसा वापस कीजिए, आप तो हमारे वाली हैं, पैसा तो हमारा बाप का है ना, आपके पास है, हमारे दिए, नहीं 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 देते, तुम अभी माल पे तसरुफ नहीं कर सकता, 6 साल से बचा के तुम्हारा पैसा रखता है, इसलिए कि तुम हमारा गर्दी करो। उसको कहा गया तो जब ये बात है कि यतीम बच्चों को माल ना दो, सफीहों को जो तसरुफ अच्छी नहीं करते, तो उनको अमवालकुम क्यों कहा गया, यानी उसके माल को अपना माल समझ करके, जैसे तुम अपने माल को ज़ाया नहीं करते, उस तरीके से उस बेवकूफ यतीम बच्चे के हाथ में माल न दो ताकि वो बर्बाद कर दे, जैसे तुम अपने माल की हिफाजत करते हो उसी तरीके से तुम उसके माल की भी हिफाजत करो, इसलिए अमवालकुम कहा जा रहा है कि तुम्हारी हमदर्दी उसके माल के साथ ऐसे ही होनी चाहिए जैसे अपने माल के साथ होती है। क्यों माल बर्बाद मत करो, ज़ाया मत करो, बेवकूफों को माल न दो, नतीजा अल्लाह लकुम क़ियामन, जिसको अल्लाह ताला ने दुनिया और दीन के मामले की दुरुस्ती का जरिया बनाया है, कोई दुनिया का मामला बगैर पैसे के नहीं हल होता, जिंदगी की गाड़ी इसी पर चलती है, माल पर, वो जिंदगी का पेट्रोल है जी, माल को जाया मत करो, बड़ी मेहनत से माल आदमी कमाता है अगर हलाल तरीके से कमाता है तो, और उसको फजूल खर्ची में मत जाया करो, और बादशों को मत दो, लाओबाली लड़कों के हाथ में माल मत दो कि वो बर्बाद करते, जिंदगी के उमूर दुरुस्त होते हैं माल के जरिए। दीन के मामले में देखिए ना, जहाँ जिहाद की आयत है ना, जाहिदु बि अमवालिकुम व अनफुसिकुम, जान से जिहाद करने का जिक्र बाद में है, पहले माल के साथ,
ये इस पर इतनी बड़ी मस्जिद है, इबादत खाना है, दगर मल के इसका निजाम चलेगा? ये तनख्वाहों से लेकर के सफाई सुथराई पानी बिजली करंट बगैर माल के चलेगा? बोलो ना भाई, तो माल के बगैर चले दीन का काम हो रहा है, दुनिया का काम हो सकता है? तो ऐसे माल को जाहिर कैसे कर रहे हो, बर्बाद कैसे कर रहे? वर्ज़ुकूहुम फीहा वक्सूहुम, उस माल में उनको खिलाओ, उस माल में खिलाओ, माल से मत खिलाओ। बलागत देखिए, माल में खिलाओ मतलब माल में तजारत कर करके मुनाफा आ रहा है, कोशिश करो कि उसमें से खाए। जो माल रखा हुआ है कुछ नहीं करते हो, ऐसे स्टॉक है, तो खर्चा करते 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 माल हुआ कि बालिग होते होते माल 60-70% निकल गया, ऐसा रखो। माल से मत खिलाओ, माल में खिलाओ, यानी माल में बढ़ोतरी का तजारत का धंधा करो ताकि माल उसका बढ़े, उसमें से निकाल करके कुछ तो खर्चा करो ताकि माल बढ़े घटे नहीं। वला तकरबु माल यतीम इल्ला बिल्लती हिया अहसन, अच्छे तरीके से तजारत करो, माल बढ़ाओ, खेती ज़राअत की है तो उसमें अच्छी खेती करवाओ। वकूल लहुम कौलन मारूफा, और जो तुम्हारे बच्चे हों या वो यतीम बच्चे हों जो अभी बालिग नहीं हुए, माल में तसरुफ नहीं कर सकते, माल मांग रहे, उनको अच्छे से समझाओ कि नहीं बेटा अभी नहीं, जरा तू बालिग हो जा, तू अब तजारत संभाल ले, मैं तुझसे काम करवाऊंगा, देखूंगा कि कैसे करता है, दुकान कैसे चलाता है। जब इत्मीनान हो जाएगा तो बेटा तुम्हारा ही माल है, मेरे बाप का नहीं है, तुमको देंगे और गवाहों को रख के देंगे, घबराते क्यों हो तुम? इस तरीके से उनको समझाओ। आगे अल्लाह फरमाते हैं, अब ये देखिए वही है, अब वक्तनुल यतामा, अब यतीम बच्चों को आजमाओ कि इनको तसरुफ करने आया कि नहीं आया, कारोबार उनको खुद को चलाने आया कि नहीं आया। जब आजमाइश करको और देखो कि नहीं अब ठीक चला रहे, 1 लाख का कारोबार दिया करने को, अच्छे से गया सामान लाया फरोख्त किया, सारा हिसाब रख करके देखा, बाबा जरा देखिए इसको सब देख लिया आपने, ठीक है, कुछ सालों के बाद आपने कुछ महीनों के बाद 2 लाख दिया, 5 लाख दिया, 10 लाख का ट्रांजेक्शन करने के लिए उसको दिया, देखा कि ठीक ठाक कर रहा है माशाल्लाह, बाजार समझ चुका है, साथ बेचने का था तौर तरीका इसको मालूम आ गया, अब ये माल को जाया नहीं करेगा, अल्हम्दुलिल्लाह, गवाहों को बुला लीजिए, हिसाब किताब चुकता कर दीजिए, दामन झाड़ लीजिए। जब वो बलूगत को पहुंच जाए, देखो दो शर्त जिसको मैंने कहा था कि यतीमों को उनके माल दे दो, कब? दो शर्तों के साथ, हत्ता इज़ा बलगुन निकाह, यतीमों को आजमाओ, जब वो बालिग हो जाए, फ़ैन आनस्तुम मिनहुम रुश्दन, और तुमको एकदम बढ़िया से पता चल जाए कि वो रुश्द की उम्र को पहुंच चुके हैं, यानी तसर्रुफ कारोबार में अच्छा कर सकते हैं, सफाहत नहीं रही उनमें, अब रुश्द आ गया, कारोबार अच्छे से चला आ गया, फतफाऊ अलैहिम अमवालहुम, बाद अइमा ने कहा कि 25 साल का हो जाए तो दे दो उसको माल, चाहे वो बेवकूफ़ी हो ना ही, अगर 40 साल का भी होकर के अगर वो फूहड़ है और माल को जाया और बर्बाद करा नहीं देंगे, चलो कोर्ट में, कोर्ट ही फैसला करेगा कि तुमको माल मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए, तुम कैसे माल उड़ाते हो वो हम पेश करेंगे कोर्ट में, पावर ऑफ अटर्नी हम तुमको कैसे देने देते, तुम्हारी ज़रूरत के मुताबिक ही तुमको देंगे, समझा ना? हाँ, तो 25 साल नहीं, और अगर 15 साल में लड़का बालिग हो गया, 14 साल में बालिग हुआ, 15-16 साल का बच्चा कारोबार खूब बढ़िया चलाने उसको आता है, उसका बाप भी बहुत बड़ा ताजिर था, बाप का असर बेटे पर है माशाल्लाह, 15 ही साल से वो उड़ने लगा है खूब, और कारोबार चलाने लगा है, तो 25 साल क्यों रखोगे? दो, अभी बालिग हो चुका है, दो, बालिग हो जाए और तसरुफ करने की सलाहियत हो जाए उसको। ये दो शर्तें हैं, वला ताकुलू है इसराफों व बेदारन, और फजूल खर्ची मत करो खाने में, और जल्दी जल्दी मत खा लो, उसका माल के बड़ा होगा तो ले लेगा, तो उससे पहले एक बड़ा हिस्सा पी करके ख़त्म कर दे यतीमों का, ला हौला वला कुव्वते इल्ला बिल्लाह, जिसके दिल में अल्लाह का खौफ नहीं होता है और जिसके दिल में यतीम के लिए मोहब्बत और हमदर्दी नहीं होती है, वो बेईमान ऐसे ही करता है कि बच्चा बालिग हो रहा है, बड़ा होशियार है, एक पैसे का हिसाब मांगेगा, सब कुछ लेगा, इसलिए जल्दी जल्दी खा पी करके ख़त्म कर दो। आगे अल्लाह ताला कहता है कि अब रहा कि तुमने उसके कारोबार को संभाला है, देखा है, माल को बढ़ाया है, नौकर चाकरों के जरिए बढ़वा रहे हो, तो है ना सारा सिस्टम, कर दिया सुपरविजन है तुम्हारा, तो कहता है अल्लाह ताला कि अगर तुम मालदार हो भाई, अपने घर से खा पी सकते हो, सैलरी का कोई मसला नहीं है, खुद ही करोड़पति आदमी, तुम्हारा पार्टनर था उसने तुम्हारे हवाले अपने बेटे को किया है, समझा कि नहीं, मत खाओ, अफाफ इख्तियार करो, बचो, मत लो पैसा यतीम का, तरक्की करवाओ,
हाँ उस पर उसकी ज़ात पे खर्च करो जो ज़रूरी खर्चा है, और अगर फ़कीर हो भाई मोहताज हो, तुम काम नहीं करते उसी का काम देख रहे हो, तो फिर तुम्हारे जैसे आदमी को जितनी सैलरी कहीं मिलती है उतनी सैलरी ले। मन काना फ़कीरन फलियाकुल बिल मारूफ, मारूफ तरीके से, भले तरीके से, उर्फ और आदत के तरीके से मुआशरे में तुम्हारे जैसे आदमी को कितना मिलना चाहिए उस हिसाब से उतनी तनख्वाह लो, खाओ। फ़ैज़ा दफ़ा तो मेरे ही मंगवा हुआ, जब उनके माल उनको देने लगो तो गवाह रख लो, फाशदु अली गवाह रख लो, ताकि ये ना बाद में कहा जाए कि तुमने कुछ रख लिया, या बच्चा शक व शुभा में पड़ा रहे कि क्या दिया नहीं दिया। सब हिसाब व किताब दो गवाहों के सामने, आदिल सिखा गवाहों के सामने पेश करके उसके हवाले कर दो। और याद रखो बहुत सख्त वार्निंग है, वकफ़ा बिल्लाह हसीबा, वकफ़ अल्लाह हसीबा, खूबसूरती के लिए बाप पढ़ा दिया गया है, वकफ़ा बिल्लाह हसीबा, काफ़ी है अल्लाह हिसाब लेने के लिए, अल्लाह तुम्हारा हिसाब लेने के लिए काफ़ी है, क्या कुछ किए हो तुम इस दरमियान में, और कैसा घपला किए हो और नहीं किए हो, और ईमानदारी के साथ उसकी तजारत करके यतीम को उसका सही सही हक दे रहे हो, उसका माल दे रहे हो, इसका हिसाब अल्लाह तआला तुमसे खूब अच्छा लगे। छह आयत हुई है, लिख जाली नसीब उम्मी माता रखल वाले दाने वाला अकड़ू, एक ये भी बड़ा जुल्म था अरब के अंदर, जाहिलियत के अंदर, कि माल सिर्फ बड़े बेटे ही लेते थे जो खानदान से दिफा कर सकते थे, खानदान की तरफ से लड़ सकते थे, इज्जत व नामुस की हिफाजत कर सकते थे, औरतों को क्या भी माल नहीं देते, बच्चों को माल नहीं देते, जुल्म व सितम करते। अल्लाह ने कहा, अल्लाह रब रऊफ रहीम का कानून देखिए, अल्लाह कहता नहीं, दिल जा रहे नसीब मिम्मा तरकल वालिदाने वाला अकरबून, वालिदान यानी माँ बाप जो माल छोड़े, और अकरबून अकरब कहा गया है क्योंकि सबसे ज्यादा जो करीब होगा वही माल का वारिस होगा, बेटा है तो पोता वारिस नहीं होता जी, अकरब जो ज्यादा करीब हो, करीब तब के माल का करीब तब रिश्तेदार वारिस होता है। तो माँ बाप छोड़े या भाई छोड़े माल, जो कानून है शरीयत का, मिम्मा कल मिन हो कसोरा, माल थोड़ा हो के ज्यादा, ये नहीं सोचो कि बहनों को देना है, जब लाखों करोड़ों होगा तो कुछ यूं ही सा दे देंगे, नहीं, थोड़ा हो के ज्यादा हो, जितना हो उसी में बहनों को भी बांटना है, तुम बेटे हो तो वो भी बेटी है, तुम माँ बाप की औलाद हो वो भी माँ बाप की औलाद है, थोड़ा माल हो कि कम माल हो, देखो तो कितना जबरदस्त अदल व इंसाफ किया है अल्लाह ताला ने, और इस्लाम ने औरतों को कितना ऊंचा मकाम दिया है। कहा तुम्हारा तरके में हक है औरतों, कम हो या ज्यादा हो, और ऐसे भी नहीं कि बहनों को कुछ यूं ही सा दे दिया, अरे मकान में तुमको नहीं देंगे, वो जो खाली लैंड है ना उसमें देंगे, नहीं, जिस मकान में तुम्हारे माँ बाप रहते थे उसकी भी कीमत लगेगी, जो उसका हिस्सा जाएगा वो देना होगा, वो अपनी मर्जी से छोड़ दे और बात है, बेईमानी मत करो, जो कुछ के छोड़ा है, कैश छोड़ा है, माने जेवर छोड़ा है, प्रॉपर्टी छोड़िए, सबका पाई पाई का हिसाब करो। और ये कितनी बड़ी बेईमानी होती है सलीम भाई, कि आदमी बाप के मरने के बाद कारोबार में तसरुफ करता रहता है, उसका मुनाफा बेनिफिट दसियों साल खाता रहता है, और जब बांटने के लिए भी बहन ने बहुत तंग किया तो यूं ही सा कुछ माल दे दिया, और 10 साल जो उसका मुनाफा खाते रहे वो सिर्फ तुम्हारे अकेले बाप का था, उसके बाप का नहीं था। तो इसलिए जैसे मरता है मामला तजहीद व तकफीन से फारिग होकर, कर्जे वगैरह अगर उसके जिम्मे है तो उसको देर दिलाकर, कहीं वसीयत अगर कुछ किया है तो एक तिहाई माल के अंदर उसकी वसीयत को नाफिज करके माल की तकसीम कर लो, 10 सालों के बाद तकसीम में बैठे हैं, और इस बीच में कमा कमा करके अपने अपने नाम की बीवी के नाम की कोठियां बना ली, और उस बेचारी गरीब को पिछड़ा भाव लगाया, 10 साल पहले इस बिल्डिंग की क्या कीमत हो सकती थी, वो तुम्हें देता ना, इसमें एक्सटेंशन किया है मैंने, इसका रंग रवन किया है मैंने, ये किया उसी वो तो आप कीमत लगाते, तो बड़ी नाइंसाफी होती। ला इलाहा इल्लल्लाह, शुक्र है अल्लाह का कि हम लोग के साथ ऐसी प्रॉपर्टी नहीं है, कुछ जमीन थी थोड़ी सी वो बांट दिया, वालिद के मरने के बाद ही बांट दिया। अल्लाह फरमाता है कि ये नसीब मुकर्रर किया है हमने, हिस्सा मुकर्रर किया, हिस्सा मुकर्रर से कम नहीं दे सकते तुम, हाँ वो ना दे तो और बात। वईजा हजर किस्मत उलकुरबा, और जब बाप माए की दौलत बांटने के लिए बैठे हो और मालूम हो गया तुम्हारी ममानी को, तुम्हारी खाला को, तुम्हारी फूफी को कि आज भतीजों का भतीजियों के माल की तकसीम है, भैया जो मरे थे वो माल छोड़ा था, बेचारी तो वारिस नहीं है लेकिन आ गई, कुछ यतीम गुरबा मसाकिन भी आ गए कि आज कैश पैसा आया है बैंक से और वो बटेगा फलां के वारिसान में, आइए आइए
तो वारिसान में आ गए, तो रिश्तेदार आ गए, करीबी रिश्तेदार सब के कुछ आज हमको भी मिल जाएगा, कुछ यतीम करीब भी आ गए, कुछ फकीर और मिस्कीन भी आ गए, तो चलो बांटने से पहले कुछ दे दो। अगर नहीं दे सकते हो, माल थोड़ा है या किसी और के माल का बंटवारा है, तो उनसे बहुत ही अदब के साथ माजरत कर लो कि माल में गुंजाइश नहीं है, हुकूक ज़्यादा है, माफ़ कीजिए। अरे कहाँ से लोग किधर से टपक पड़ते, कैसे मालूम हो पड़ गया कि आज माल बंटने वाला है हमारे यहाँ आ गए हैं। और आयत के माने में ये भी समझ में आया कि अगर कोई सामान आपके साथ है, बहुत उमदा किस्म का सेब लेकर के आ रहे हैं, अंगूर लेके आ रहे हैं, कोई बच्चा है देख रहा है, एक टकटकी लगाए हुए देख रहा है, शौक से देख रहा है, रगबत से देख रहा है, ललचा रहा है कि काश दे देता, और तुम ये महसूस कर रहे हो उसकी नज़र को, पैसा गिन रहे हो, वो बच्चा देख रहा है या कोई देख रहा है देखने वाला, अरे बाबा गिनने के बाद एक आध नोट उसको भी 150 का धरा दो, लो तुम देख रहे थे। देखिए सिर्फ तरतीब की तकसीम के वक्त नहीं, किसी भी वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लोग आते थे अपना पहला फल लेकर के, हुजूर ये पहला बाग का फल है, ये इस साल का पहला फल है, बरकत की दुआ फरमा दीजिए, तो आप बरकत की दुआ फरमाते हैं, देखते कि बच्चों में अब नया नया गुच्छा आया है खजूर का, अंगूर का, तो छोटे छोटे बच्चे ज़्यादा उसकी तरफ लपकते हैं, तो नहीं ये कहीं सर बरकत की दुआ कर देते, और जो मजलिस में सबसे छोटा बच्चा होता उसको बुला करके उसके हवाले करते, ये लो बेटा खा लो, क्योंकि वो ज़्यादा ललचाता है, छोटा आदमी छोटा बच्चा सामान को देख कर ज़्यादा ललचाता है। तो बहरहाल ये एक रूल है देखिए इस्लाम का, जबड़े खातिर के लिए, दिलों को जोड़ने के लिए जी, गुरबा और मसाकिन के दिलों को जोड़ने के लिए अल्लाह ने कैसा अच्छा कानून कर दिया। वल यक्षर लजीना, और नवी आयत है कि देखो भाई तुम इन यतीमों के साथ ऐसे ही सलूक करो जैसा कि तुमको इस बात का डर है कि अगर तुम मर गए या तुम्हारे छोटे छोटे बच्चे रहे तो इनके साथ अच्छा सलूक होना, अगर चाहते कि तुम्हारी औलाद ज़ाया ना हो तो तुम भी जो दूसरे की औलाद तुम्हारे पास है और माल है उसको ज़ाया ना करो, इस बात से डरो। बहुत अच्छा नुस्खा दिया अल्लाह ने, वली अक्षर लदीना, डरे वो लोग जो अपने पीछे जरूरियत छोड़ जाते हैं, बेटा बेटी छोड़ जाते हैं, ज़ियाफ़त छोटे बेटे बेटियों को छोड़ जाते हैं, जिनका तुम्हें डर होता है कि न जाने मेरे मरने के बाद क्या होगा, तो अगर ये डर है फलियतुकुल्लाह, तो अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, अल्लाह के हुक्म पर अमल करो, दूसरे के बच्चों के साथ अच्छा सलूक करो, वलियकुलू कौलन सदीदा, और दुरुस्त बात करो, मुआफिक हक के मुताबिक बात करो। ये आयत उस शख्स के भी बारे में हो सकती है, किसी ने बुलाया एक शरीफ आदमी को बुलाया, समझा कि नहीं, शम्स को बुलाया होशियार अकलमंद आदमी को, कहा बेटा ऐसा है कि भाई मेरे ऐसा है कि हम चाहते हैं हमारे बेटे से बहुत बदमाश है, बहुत नालायक है, मैं इनको महरूम करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि एक बड़ी रकम मस्जिद तकवा को लिखूँ। अरे नहीं चाचा ऐसा नहीं करते, अरे ये आप क्या करें, अरे उन्होंने बदतमीजी की है तो अल्लाह ताला से पाएंगे, अपने अपनी आलोला से पाएंगे, आप उनकी दुनिया क्यों खराब कर रहे हैं, आपकी आखिरत खराब हो जाएगी, ये नसीहत करो उसको जी, कहो कि आप ज्यादा से ज्यादा अपना तिहाई माल ही वसीयत कर सकते, इनको महरूम करके मत जाओ, दुरुस्त बात शरीयत के मुताबिक करो, हम तुमको चाहते हैं अपनी प्रॉपर्टी का मालिक बना देना, तुम मेरे बड़े अच्छे दोस्त रहे, फलानी बिल्डिंग तुमको दे देते हैं, और तो आप तुम्हारे बेटों को, अरे छोड़ो मरने दो उनको, तुम हमारे दोस्त हो ना, तो तुमने कहा हाँ बहुत अच्छा रहेगा, बुलाता हूँ एडवोकेट को बुलाता हूँ, हाँ कर दो मेरे नाम, अरे कहीं को कर पाते हैं, कहो नहीं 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 बिल्कुल नहीं, तुम्हारे बेटे बेटियाँ हैं उनको ज़्यादा ज़रूरत है तुम्हारे पैसे की, आप समझ रहे हैं ना, बोलिए कुल कौलन सदीदा, इन लजीन या कुलू नाम वाली यथा जुलमन, यतीमों का जिक्र चल रहा था आखिरी आयत है कि जो लोग यतीम का माल जुलमन खाते, ना हक खाते, ना खाने का मतलब कि अगर फ़कीर हैं और देख रेख कर रहे थे मोहताज थे तो तनख्वाह लेना जाएगा, उनके मालों को अपने माल के साथ उनकी ज़रूरत के मुताबिक लेकर के पका करके साथ में खाना खिलाना ये भी जायज़ है, लेकिन ये नहीं हड़पने के लिए यतीमों का माल ले रहे हैं, तो जो वईद यहाँ बताई गई है वो शायद किसी गुनाह पर नहीं बताई गई कि वो माल नहीं खा रहा है, वो दाना नहीं खा रहा है, वो जहन्नम की आग खा रहा है, ये किसी जुर्म के ऊपर ये सजा नहीं, या कुलो नकीब तो नहीं नारा, वो जहन्नम की आग खा रहा है जो सुलगेगी उसके पेट के अंदर, वह सयसलम सहीरा और भड़कती हुई आग के अंगारों के अंदर जाएगा, वला याज़ुबिल्ला। अब जो अल्लाह ने कहा कि मर्दों का हिस्सा है और औरतों का भी हिस्सा, वहां भी देखिए औरतों का जिक्र बाद में किया, पहले मर्दों का जिक्र किया, मर्द की अहमियत है ना,
अच्छा मर्द को एक दो औरत के मुकाबले मिलता है, दो बहनों का हिस्सा एक मर्द को जाता है, तो इसलिए भी ऊपर जिक्र किया गया। अब वो जो इजमाल था उसकी तफसीर यहाँ आयत नंबर 11 में है कि किसको कितना तड़का मिलता है, और मैं इसको एक से ज्यादा मरतबा बहुत तफसील से पढ़ चुका हूँ मस्जिदों के अंदर, जिसका ऑडियो वीडियो बना हुआ है, इसलिए उस आयत पे हम आपके साथ नहीं रुकेंगे। दर्स हमारा इंशाल्लाह ताला अगला जो होगा वो किसी अगली आयत का होगा इंशाल्लाह। हाज़ा वबिल्लाहि तौफीक व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व आलिही व सहबिही।